तो आज के इस वीडियो में हम लॉजिटेक के 120 कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं। तो ये कीबोर्ड जो है वो आपको लोकल या ऑनलाइन शॉप में आराम से 700 से 800 के बीच में मिल जाएगा। तो चलिए इसके कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में भी बात कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो है कीबोर्ड का बॉक्स है और यहाँ कीबोर्ड के पीछे आप देख सकते हैं तो कीबोर्ड के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड की गई है। साथ ही साथ कीबोर्ड की साइड में हम देखें तो आपको यहाँ पे कीबोर्ड कौन कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम को सपोर्ट करता है उसकी जानकारी, साथ ही साथ बॉक्स में क्या क्या चीज़ अवेलेबल है और वारंटी की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। तो चलिए अब यहाँ पे कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करते हैं। कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग वैसे काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, आपको सिर्फ बॉक्स को ओपन करना है और आपको यहाँ पे जो है कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको यहाँ पे यूज़र मैनुअल और कुछ इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। वैसे यूज़र मैनुअल जो कुछ खास नहीं, यहाँ पे इंग्लिश और चाइना में कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है जो कि कोई पढ़ता नहीं है आजकल। तो फर्स्ट इंप्रेशन में कीबोर्ड काफ़ी अच्छा लगा है। यहाँ पे आपको कीबोर्ड की फीलिंग जो है बहुत ही हैवी तो नहीं कह सकते लेकिन अच्छी खासी देखने को मिल जाती है और यहाँ पे आपको इसका लुक जो है वो भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं तो राइट साइड पे लॉजिटेक की ब्रांडिंग भी की गई है। कीबोर्ड के वायर की बात करें तो बाय डिफ़ॉल्ट यूएसबी के साथ आता है और कीबोर्ड की वायर की लेंथ भी 1.5 मीटर के आसपास है। वैसे कीबोर्ड के की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और पूरा का पूरा कीबोर्ड बनाने के लिए हाई क्वालिटी प्लास्टिक का इस्तेमाल किया गया है, आपको कहीं से भी चीप फीलिंग नहीं आती है। साथ ही साथ आप यहाँ पे बैक पे देखिए तो आपको यहाँ पे कीबोर्ड का स्टैंड देखने को भी मिल जाता है और अब से कुछ ही देर में हम कीबोर्ड के की प्रेस की क्वालिटी भी देखेंगे कि आपको किस तरीके का साउंड आता है। तो यहाँ पे हम इस वेबसाइट पे आ चुके हैं और इस कीबोर्ड की जो गेमिंग कीज़ है वो एंटी घोस्टिंग है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं W के साथ में और भी बहुत सारी कीज़ यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ और आप यहाँ पे देख सकते हैं मॉनिटर में सारी की सारी कीज़ जो है एक साथ प्रेस हो रही। अगर मैं एक साथ और भी कोई की प्रेस करता हूँ तो वो भी हो जाती है, लेकिन अगर मैं नॉर्मल कीज़ को प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे मैं सिर्फ 2 ही की को प्रेस करता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक साथ 3 की प्रेस की है लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ 2 ही की देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम।